वेलकम फ्रेंड्स टू अवर चैनल। देखते हैं अगर इस तरह का क्वेश्चन अगर आपको एग्जाम में पूछ ले तो आप इसे कैसे सॉल्व करेंगे। लिखा है tan 35 मल्टीप्लाइड बाय tan 55 इज इक्वल टू साइन ए और हमें वैल्यू पूछ लिया है साइन ए का। देखिए जब दो एंगल्स का सम 90 डिग्री होता है तो उसकी वैल्यू उसके अपोजिट के बराबर हो जाती है। मतलब tan 35 और tan 55 जो है ये cot 35 हो जाएगा और tan थीटा इंटू cot थीटा इज इक्वल टू 1 होता है। और हमें ऑलरेडी दिया है कि tan 35 और tan 55 जो है साइन ए है। इसका मतलब जो है साइन ए इज इक्वल टू 1 है। साइन 90 डिग्री इज इक्वल टू 1 होता है, मतलब साइन 90 डिग्री होगा तभी वो 1 होगा। दैट मीन्स यहाँ पर ए का जो वैल्यू है वो 90 डिग्री है, ऑप्शन नंबर डी। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारे साथ बने रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।